हेलो फ्रेंड, मैं करण मैकेनिक। तो मैं आपको दिखाना चाहूँगा, हमारे पास है ये सुपर स्प्लेंडर बाइक BS4। तो देख सकते हैं इस बाइक में दिक्कत थी कि ये बाइक धुआं दे रही थी और इसमें जो कि मोबिल नहीं रुक रहा था इंजन में। तो ये बाइक इंजन के लिए आई तो हमने देखा तो इसका जो कि खट की आवाज़ आ रही थी बाइक के अंदर से। तो उसकी समस्या थी कि खोला गया इंजन तो इसकी क्रैंक तो ठीक थी, पहले से भी डाउट था कि सही है, तो क्रैंक ठीक है। और लेकिन जब हमने खोला तो इसका जो कटोरा होता है, ये देख सकते हैं क्लच का, तो इसके जो होजिंग होती है अंदर की, ये स्प्रिंग है इसकी ख़राब हो चुकी थी और इसके अंदर रबड़े होती हैं वो कट चुकी थी। तो ये हमने खराद वाले के पास जाकर ठीक करवाया है, तो ये बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो इसका हम पूरा इंजन करेंगे। तो अगर आपकी भी कोई भी ऐसी समस्या हो तो आप इस क्लच कटोरे को ज़रूर चेक करें और इसको खराद वाले के पास जाकर आप इसको लगवा दें और ये आवाज़ ठीक हो जाएगी। तो यही सब दिक्कत होती है जो पकड़ना होता है हम लोगों को। धन्यवाद भाई।